Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today I have come up with a very important topic, that is the journey of Jeevatma. And today is a very special day because I have one of my best friend, and actually he is my relative, Dr. Pallav, and he is basically a homeopathic doctor, and he is very much interested in spiritualism also. So we'll be discussing together, and whatever questions he has got, he will be asking, and we all together will be trying to clarify that topic. So let us start. I'll be starting with the four shlokas of Gita, which is there in chapters 8, Adhyaya 8. And in that chapter, Lord Krishna is saying something about the journey of Jeevatma. When someone die, what happens to the Jeevatma? And what is the movement of the Jeevatma? What kind of movement he undergoes? For example, he talks about two types of you can say movement, Uttarayan and Dakshinayan. In 1 year, 6 months is of Dakshinayan and 6 months is of Uttarayan. When the movement of sun is from south to north, it is called Uttarayan. And when movement is from north to south, it is called Dakshinayan. So when a person dies, they have different or special effects on that Jeevatma. If he dies in the Uttarayan or in those 6 months, then he will undergo different kind of movement. In the slokas, Lord Krishna says he has got, or he will have a very good movement. Okay, he will be transported to a space, okay, from where there is no need to come back on earth. Right, so this is the journey of you can say freedom. And there is one more type of movement, which is called the Dakshinayan. When the person dies in Dakshinayan or in the 6 months of Dakshinayan, then there is different type of impact or influence on the journey of that Jeevatma when he or she dies. And the Lord Krishna says in that movement of Jeevatma is quite restricted, after getting the fruit of his good actions, he or she will again come back on earth to take another birth. Okay, so in this way he has tried to clarify these two type of important movements of Jeevatmas in the shlokas. Let me read out the shlokas and their Hindi version, Hindi translation, and I'll request Sharmaji and Dr. Pallav to pose some questions and to clarify the topic. Let me read out the shlokas. In shloka 24, shloka is 24 of chapter 8, लॉर्ड कृष्णा से भगवान ये कहते हैं, जिस मार्ग में ज्योतिर्मय अग्नि अभिमानी देवता हैं, दिन का अभिमानी देवता है, शुक्ल पक्ष का अभिमानी देवता है और उत्तरायण के 6 महीनों का अभिमानी देवता है, उस मार्ग में मरकर गए हुए ब्रह्मवेत्ता योगी जन उपयुक्त देवताओं द्वारा क्रम से ले जाए जाकर ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। अगले श्लोक में, जिस मार्ग में धूमाभिमानी देवता हैं, रात्रि अभिमानी देवता हैं तथा कृष्ण पक्ष का अभिमानी देवता है और दक्षिणायन के 6 महीनों का अभिमानी देवता है, उस मार्ग में मरकर गया हुआ सकाम कर्म करने वाला योगी उपयुक्त देवताओं द्वारा क्रम से ले गया हुआ चंद्रमा की ज्योति को प्राप्त होकर स्वर्ग में अपने शुभ कर्मों का फल भोग कर वापस आता है। क्योंकि जगत के ये दो प्रकार के शुक्ल और कृष्ण अर्थात
देवयान और पितृयान मार्ग सनातन माने गए हैं। इनमें एक के द्वारा गया हुआ जिससे वापस नहीं लौटना पड़ता उस परम गति को प्राप्त होता है, और दूसरे के द्वारा गया हुआ यानी दक्षिणायन फिर वापस आता है अर्थात जन्म मृत्यु को प्राप्त होता है। फिर भगवान कृष्ण बोलते हैं, हे पार्थ, इस प्रकार इन दोनों मार्गों को तत्व से जानकर कोई भी योगी मोहित नहीं होता। इस कारण हे अर्जुन, तू सब काल में समबुद्धि रूप योग से युक्त हो, अर्थात निरंतर मेरी प्राप्ति के लिए साधन करने वाला हो। इन श्लोकों में भगवान ने इन दोनों मार्गों की बात की है, दक्षिणायन मार्ग और उत्तरायण मार्ग। अब शर्मा जी, इस पे कुछ और प्रकाश डालें, और जो हमने मूल सिद्धांतों की बात है योगिक साइंस की, उन मूल सिद्धांतों के अनुसार जो गीता में कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो जीवात्मा पे इन दोनों का अलग अलग प्रभाव है। जो दक्षिणायन के देवता हैं, अंधकार के देवता, दक्षिण के जो 6 महीने जो दक्षिणायन के देवता, तो उनका अलग प्रभाव होता है जीवात्मा पे। और जब उत्तरायण में शरीर जागता है तो जो देवता मौजूद होते हैं, जो एक्टिव होते हैं ये कह सकते हैं, तो उसका उनका प्रभाव अलग होता है। और उत्तरायण का प्रभाव ऐसा होता है कि वो जो जीवात्मा है उसको दोबारा आने की जरूरत नहीं पड़ती, उसमें ब्रह्मवेत्ता कहा गया है कि ठीक है, तो उसको आप स्पष्ट करना। और दक्षिणायन में जो शरीर त्याग के जाता है तो उसका प्रभाव ऐसा होता है, जो भी शक्तियाँ एक्टिव होती हैं, कि अपना जो भी अच्छा कर्म किए हैं उसने और जो भी उसको स्थिति प्राप्त हुई है उस स्थिति को भोग कर वो वापस अपने जन्म मृत्यु जैसे वो अपना कर रहा है, ठीक है, वो उसमें वापस उसी गति में वापस आ जाता है, प्रकृतिवश ही आता है। तो योगिक साइंस के हिसाब से, यथार्थ जो अध्यात्म है उसके हिसाब से इसकी क्या विवेचना हो सकती है? योगिक साइंस में मैंने पहले भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पहले भी बता चुके हैं कि गीता से जुड़े पहले श्लोकों के मैंने कुछ आंसर दिए, जवाब दिए थे, जिसमें अगर योगिक साइंस को नज़रिए से हम देखें तो योगिक साइंस में 3 पोजीशन हैं। एक आपकी जीवात्मा है जो चित्त है, और चित्त लेटी हुई है, मैंने पोजीशन ये पहले भी स्पष्ट करी है। और दूसरी एक का ही दूसरे 2 भाग हैं उसके। जीवात्मा जो कह रहे हैं लेटी हुई है, चित्त पड़ी हुई है, उसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब कोई एक्शन नहीं, एक्टिविटी नहीं है उसकी? हाँ, उसमें अंदरूनी एक्टिविटी है। उसके सिर्फ 1 भाग में ही है, बाकी 3 भाग उसके आराम से लेटे हुए हैं जी। 1 भाग में उसके जो चेतन प्रक्रिया है वो है जी। और दूसरी बात, जब उसी के 2 होते हैं, 1 के 2 होंगे तो उसके दोनों अंग जो हैं आपस में काम करेंगे, क्योंकि अंग जब होते हैं तब काम करते हैं। तो इसलिए जब 1 है तो उससे 1 के 2 हुए, और 2 होने के बाद उन्होंने दोनों वो एक ही के अंग हैं। हाँ, एक ही के अंग हैं। तो दोनों के अंग के बारे में बताया था कि दोनों के एक अलग अलग अंग हैं, एक खड़ा है और एक बैठा हुआ है। तो दोनों अंग हैं उसके, पड़ा हुआ तो वो खुद है, तो दोनों उसके अंग जो हैं वो आपस में काम करते हैं, जिससे अनेक की स्थिति आती है, अनेक की स्थिति आती है। तो 1 से 2 और 2 से अनेक, 2 से अनेक हुए। अनेक यानी अनेक जीवात्माएं। हाँ, अनेक जीवात्माएं, अनेक प्रकार के अणु, अनेक प्रकार के, अनेक प्रकार के पृथ्वी, अनेक प्रकार के ग्रह, अनेक प्रकार का ब्रह्मांड के अंदर जितने भी जो चीज़ें हैं, चाहे वो हल्की गैसें हैं, चाहे हम भारी हैं, चाहे एकदम भारी ग्रह हैं या छोटे ग्रह हैं या सॉफ्ट ग्रह हैं या हार्ड ग्रह हैं, हर चीज़ में उसी का रोल है, अनेक वाले का ही रोल है, क्योंकि वो अनेक अपने अपने प्रकार से अपनी अपनी जो उसकी रनिंग है उसके हिसाब से वो हार्ड भी है और सॉफ्ट भी है। तो इसमें जो 2 इसकी स्थिति हमने बताई, ये अनेक से, अगर जीवात्मा हम अध्यात्म देखें, इसके गीता की तरफ, भगवान कृष्ण के श्लोक की तरफ जाएं, तो यहाँ एक चीज़ देखो स्पष्ट, इन श्लोकों में एक चीज़, एक स्थिति नहीं स्पष्ट हो पा रही है।
कि जो जीव पृथ्वी लोक में आया है और वो यहाँ पर जन्म लेकर के कर्म अच्छे या बुरे कर रहा है, ये कहाँ से आया है? ये चीज़ें पीछे कही गई है, गीता में कही है, मगर इसमें नहीं है। तो जहाँ से पृथ्वी लोक में ओजोन परत के अंदर जो चीज़ें प्रवेश हुई हैं, जो जी जो जीवाणु प्रवेश हुए हैं, वो उन्होंने हार्ड लिया, शरीर लिया और अपने कर्म किए। अब कर्मों की अपनी अपनी विवेचना है कि वो अच्छे कर्म करे या उसने उसे ऐसा लगा कोई छल कपट वाले भी उसने कर्म किए, तो उनकी अपनी अपनी विवेचना है। तो अगर उत्तरायण और दक्षिणायन पे ही सिर्फ बात करी जाए तो एक बहुत सीधा सीधा एक संक्षेप में एक आंसर मिलता है कि जो लोग जो प्राणी चाहे वो कोई कीटाणु जीवाणु या कोई भी किसी प्रकार के हों, चाहे वो स्थूल हों, चाहे वो जंगम हों, चाहे वो पेड़ पौधे हों, चाहे कोई चीज़ हो, अगर किसी का वहाँ पर खात्मा होता है तो उनकी जो प्राणवायु है, तो प्राणियों की तरफ अगर हम देखें तो प्राणवायु उसकी अक्सर कर उत्तरायण में जो लोग मृत्यु को प्राप्त होते हैं उनकी आँखें खुली रह जाती हैं, कान खुले होते हैं, मुंह खुला होता है, मगर जो लोग दक्षिणायन में ख़त्म होते हैं उनकी पेशाब निकल जाती है, लैट्रिन निकल जाती है। तो ये ख़त्म होने में दोनों के एक मरने में एक एक स्थिति जो हम साधारणतः देख सकते हैं और हमें मिल सकती है, ये चीज़ कभी भी कोई समझदार व्यक्ति देख सकता है, तो ये सभी के लिए लागू है। अब ये अगर ये उनको ले जाया जा रहा है ऐसी जगह ले जाया जहाँ से जन्म मरण, तो अगर हम आकाश गंगाओं में पृथ्वी लोक का जीवाणु अगर आकाश गंगाओं में ओजोन पर पार कर लेता है तो वहाँ कहाँ जन्म है, कौन सा वहाँ पर? वहाँ तो नियंत्रण ज़्यादा है, जन्म की प्रक्रिया वहाँ पर उतनी नहीं है, वहाँ पर भी आकार हैं मगर ग्रह हैं, ग्रह बन सकते हो आप, ब्लैक होल में जा सकते, ग्रह बन सकते, हर चीज़ ले सकते हो। ऐसा कोई नहीं है कि कर्म से कभी भी छुटकारा नहीं मिलता, चाहे मरो चाहे जियो और चाहे जिंदगी भर रहो, हम ये नहीं कहते चाहे इस दुनिया में रहो चाहे जा करके आप दूसरी दुनिया में रहो, आप कर्मों से कभी भी छुटकारा नहीं मिलता। ये निरंतर उसकी तीसरी पोजीशन में कर्म की गति है, वहाँ गति है, तो जो गति है और वहाँ प्रकाश है, वहाँ शब्द है, इनसे छुटकारा नहीं हो सकता, मुक्ति नहीं हो सकता, नहीं मुक्त जब तक उसके अंदर है, जब तक वो कहीं पर भी है, ब्रह्मांड के अंदर कहीं पर, ब्रह्मांड में कहीं भी है, कहीं पर भी है, वो मुक्त नहीं हो। अगर वो ऐसा व्यक्ति जो अपने इंद्रियगत ज्ञानों से आप बाहर की ओर ना जा करके ये गीता का भागवत का इनका आशय लेकर के और वो ऐसी कोई गलती करे कि वो अपने अंदर में चला जाए और अंदर में चला जाए, अपनी स्थिति को प्राप्त हो ले, अपने मूल को देख ले, तो मैंने पहले बोला कि जो एक है वही दो है और वही दो है, जो दो हैं वही अनेक हैं, जो अनेक हैं तो वो अनेक वाले की स्थिति से वो दो और दो वाली स्थिति से वो एक में आकर के और अपने शरीर में वहीं पर विश्रांति इसलिए पाएगा क्योंकि मैं पहले भी एक दो बातें ध्यान करने वाली हैं कि मैंने ये कहा था कि जगत काल्पनिक है, ये एक कल्पना है, और दूसरी बात मैंने ये कही थी कि शरीर का जो दृष्टा है वो शरीर का दृष्टा एक संकल्प या आँख अपनी खोलते ही उसको पूरा ब्रह्मांड दिखाई देता है और ब्रह्मांड देखते ही वो चीज़ उसके पास आती है, वो जहाँ होता है वहीं पे आता है। अगर कोई शरीर पांच तत्वों से कोई शरीर बना है जिसमें चार तत्व आसानी से शरीर तो पृथ्वी लोक में अर्जित कर सकता है क्योंकि वो सामने तत्व मौजूद हैं, पृथ्वी है, जल है, अग्नि है, सामने मौजूद है। दृष्टा के स्तर पर कोई टाइम गैप नहीं है रचना में? नहीं नहीं नहीं, रचना में को टाइम गैप नहीं है, टाइम उसका टाइमिंग नहीं है, टाइमिंग नहीं, नहीं उसमें टाइमिंग वहीं पे मौजूद है, वो वहीं पे मौजूद है। तो वो जो दृष्टा है शरीर का वो एक ऐसी स्थिति है कि वो टोटल और सर्व शक्तिशाली स्थिति है। तो जो सबसे शक्तिशाली स्थिति इस बॉडी के का जो दृष्टा है वो उसकी स्थिति है। तो वो अगर पूरे ब्रह्मांड की, हम ये देखते हैं कि
हमने शरीर को देख लिया तो पूरे ब्रह्मांड को देखा, हमने आप ये बात हमने शास्त्र की सही मान ली कि हमने अपने शरीर को समझ लिया तो पूरे ब्रह्मांड को समझ लिया। तो ब्रह्मांड को शरीर में हम तो इस पृथ्वी लोक के ओजोन परत के अंदर हैं, फिर पूरा ब्रह्मांड कैसे आया? तो पूरा ब्रह्मांड आने के लिए उस दृष्टा की जरूरत पड़ती है, सिर्फ एकमात्र संकल्प या आँख खोलने से ब्रह्मांड की हर स्थिति वहीं पर केंद्र में मौजूद हो जाती है और उसके अंश मौजूद हो जाते हैं और वो वहीं पर मिल जाती है उसके केंद्र में, केंद्र में जो जो केंद्रित हुआ है, जो केंद्रित हुआ है केंद्रित हो जाता है। तो एक एक से दो और दो से अनेक। तो अब वापसी, अब ये जो कृष्ण जी जो बता रहे हैं ये एक वापसी का संकेत दे रहे हैं, ये नीचे से ऊपर की ओर नहीं बता रहे हैं, ये ऊपर से नीचे की ओर बता रहे हैं या बाहर से अंदर की ओर। हाँ, बाहर से अंदर की ओर बता रहे हैं कि आप अंदर की ओर आप जाओ और ये गति है, उत्तरायण में रहें, दक्षिणायन में रहें, दिन का देवता रहे, अग्नि का देवता रहे, ज्योतिर्मय देवता रहे, आपका धुआं देवता रहे, आपका पांचों कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष रहे, दिन और रात का रहे, बहुत सारा टाइम काल होता है, टाइम में बहुत सारे अगर टाइम और इससे भी आगे देखना चाहें छोटे टाइम तो पंचकों के टाइम, कई टाइम, टाइम बहुत सारे हो सकते हैं। तुलनात्मक सृष्टि, तुलनात्मक सृष्टि जो है उससे अलग हटे और अंदर में जाए और अपने जाकर के उस एक में वापस जाए और वापस जाकर के उस एक में विश्रांति से वो चित्त जो चित्त में लेटा हुआ है जाकर के उसमें लेट जाए, मतलब उसी में समा जाए और वो एक का एक ही है। तो ये स्थिति आध्यात्मिक के लाइन को जोड़ते हुए और योगिक साइंस को जोड़ते हुए ये मैंने ये इसमें स्पष्ट करी। बोलो जी, कुछ कोई प्रश्न बोलो डॉक्टर। सूक्ष्म रूप में जो है उसको हम लोग नहीं देख पाते हैं, स्थूल रूप हम लोग देख लिए जो शरीर है। हाँ, सूक्ष्म रूप में जब हम शरीरों के अपने अपने सिस्टम हैं, एक स्थूल शरीर है जो हमें स्पष्ट आँखों से दिखाई देता है, एक सूक्ष्म शरीर है जो शरीर के अंदर में क्या चल रहा है हमें नहीं पता चल रहा है, वो सूक्ष्म शरीर की एक गणना है और सूक्ष्म शरीर में भी इसी टाइप के अंग होते हैं जिस टाइप के स्थूल में होते हैं। इसलिए हमारे पूंछ नहीं है, इसलिए सूक्ष्म शरीर में हमारे पूंछ नहीं होती है, मगर कारण शरीर जब खड़ा होता है तो जब कारण शरीर में हम इस ब्रह्मांड के किसी भी शरीर को नहीं छोड़ सकते क्योंकि वो ब्रह्मांड की पूरी रचनाओं में उनके कारण हैं अपने अपने अलग अलग कि वो किन कौन से कारण से क्या शरीर है। पूंछ भी हो सकते हैं, मेरी तीन नाकें हो सकती हैं, मेरी छह आँखें हो सकती हैं, दो कान बन सकते हैं, मैं एक बी आकृति हो सकता हूँ कि हमारी आकृति चेंज हो सकती है, मैं दो आँखों के बीच में एक आँख वाला हो सकता हूँ। ये कारण शरीर का ये कारण है, कारण शरीर का एक है, मगर कारण शरीर के पीछे फिर योगिक साइंस में मुझे प्रवेश करना पड़ेगा, हमें करण में जाना पड़ेगा कि जहाँ से ये मटेरियल मिला और ये सब सामान बना, तो वो स्थिति एक और दो और प्लस तीन, तो जो है एक जीवात्मा और एक हम उसे आत्मा कहते हैं अंडाकार को, और जो उसे कंट्रोल करती है ये एनर्जी उसे हम कहते हैं परमात्मा। तो परमात्मा की हमने एक दिन गति बताई थी कि परमात्मा किसी भी सांस की प्रक्रिया भी बताई थी और मैंने ये बताया था कि परमात्मा कभी भी एक राउंड लगा करके बीच में नहीं रुकता। आप तो डॉक्टर हैं, आज हम देखते हैं कि हम जब सांस को छोड़ देते हैं तो हम लेते हैं और जब हम ले लेते हैं तो मेरी सांस कंप्लीट हो जाती है और जो गति है, गति वो उस वक्त परमात्मा की गति वो ऊपर होती है और वो स्टॉप हो जाती है। तो वो स्टॉप हो जाती है तो स्टॉप होने के बाद में हम डॉक्टर या आप जैसे डॉक्टर हमारे सीने पे चढ़ जाते हैं कि छोड़ तो भाई, मगर मैं छोड़ नहीं सकता क्योंकि मैं छोड़ूंगा तो मैं दोबारा लेनी पड़ेगी, तो वो स्थिति वहाँ स्टॉप हो जाती है। तो परमात्मा की गति इतनी हल्की है, वो ऊपर की ओर है जहाँ कहीं रहो, जहाँ भी आपकी स्थिति हो, मगर वो हमेशा निरंतर ऊपर की ओर ही होता है। ऊपर ओर हम उसको बोलते हैं, हम पृथ्वी से ऊपर ओर या आसमान से सूरज को देख के ऊपर नहीं बोल रहे हैं, हम उस अंडे की स्थिति को देख करके ऊपर की ओर बोलते हैं। उत्तरायण और दक्षिणायन जो है, हाँ, 84 लाख योनि से इसका
84 लाख योनि जहाँ जब हम कहते हैं तो 84 लाख का बड़ा एक रामायण में भी एक जो दोहा लिखा गया है, लख 84, लख माने होता देखना और 84 का मतलब होता है 84। तो 84 तुलसीदास किसको 84 बोल रहे हैं, वो तुलसीदास 84 योनि नहीं कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं लख 84। अगर तूने भक्ति नहीं करी, तुमने नब्दा भक्ति करी है तो देख ले 84। तो क्या देखनी 84? तो हर प्राणी अपने 84 उंगुल का होता है, 84 उंगुल का हर प्राणी होता है, चाहे वो कौवा हो, चाहे वो अगर सांप की पट्टियां हैं तो सांप हो या बिच्छू हो, या हर चीज़ अपनी 84 पट्टियों को लेकर के 84 उंगुल की एक वो गणित बता रहे हैं, मगर हम उसको लख को लाख कह गए और 84 को योनि कह गए और हम खुद ही अपने जाल में अपने आप फंस गए, हम खुद ही फंस गए। वो ये नहीं कह रहे, अब आप तो डॉक्टर साहब हैं, आप एक धागा लेना अपनी उंगलियों से नापना, आप 84 उंगुल के हो, और आप ये आपके पास बच्चे हैं और उनके बच्चों की उंगली से है, वो बच्चा 84 उंगुल का ही, तो 84 उंगुल की बात कर रहे हैं। कौवे की उंगली काट करके आप निकालो उसे नापोगे तो कौवे की लंबाई 84 उंगुल की है, पट्टियाँ जिनकी होती हैं उनकी 84 हैं कभी गिन के आप देखना, टांगें जिनकी होती हैं उनकी 84 होती हैं इनकी गिन के देखना, ये एक मेथड है, ये एक फार्मूला है ये प्राकृतिक का। तो वो उसमें 84 योनि नहीं। ओके फ्रेंड्स, लेट मी कंक्लूड वॉट एवर हैज बीन एक्सप्लेन्ड अबाउट द मूवमेंट ऑफ जीवात्मा। यू सी देयर आर टू इम्पोर्टेंट थिंग्स टू बी डीपली अंडरस्टूड। One is, what Sarmaji has said, there are two types of life. Okay, one is the spiritual life where we, our movement is from outside to inside, from outer to inner. And in this movement, if we reach to our original nature, then in that original nature, there is no movement which Lord Krishna is talking about in Gita. Or in chapter 8, in different slokas. And when our attention is outside, our movement is from inner to outer, okay, as we are all experience. So all our experience is of the outside world. So if we live in the outside world or in the experience of the outside world, then we live in a different type of movement, right? So if we all want to get rid of all these type of movements, and these movements are only in the imagination, right? So the inner world is without imagination, the outer world is with imagination. This is the world of imagination. The outer life is the world of, or the life of imagination. In imagination, we experience this kind of movement, like we are moving from one place to another. This kind of movement we can experience. So we have different experience in the imagined life, in the imagined world. Okay, but if we are in our original nature, in our mool principle, okay, then there is no movement like this. Okay, like you are moving from here to there, from there to here, you are coming back, you are taking birth, you are dying. Okay, these kind of movements don't exist in the inner world or in the original nature. In the original nature, there is pure life. There is no such life, the life of imagination, the life of movement, right? So what I have understood is only one thing, the life of original nature or the pure life and the imaginative life or imaginative world. In the imaginative world, okay, all kinds of movements are there. Okay, we experience these movements, we suffer these movements, etc., etc. But when we reach, anyhow, when we reach to our original nature, then we don't know, we don't experience these kind of movements at all. And this is, I think, the real freedom of all kinds of movements. So the person who has realized oneself in his original nature does not care in which month he is dying. Okay, he does not know anything about Uttarayan or Dakshinayan
or any such movements. Hopefully it will be helpful for you, and I think you should watch this video very carefully, contemplate on whatever has been said, has been clarified. Okay, and if you get to the original nature, which is the original nature of everything or everybody, okay, then you can realize that in the original nature there is no such movement, there is only freedom, right? So this is basically the invitation to the total freedom, and it is only to enhance your understanding towards it. Thank you very much.